अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में आप सीखेंगे इस वाटर पंप के बारे में। ये जो पंप है ये पेट्रोल जनरेटर है, पेट्रोल से चलता है। यहाँ पे आपने पेट्रोल डालना होता है। ये इसका फिलिंग पॉइंट है, इसको खोलेंगे तो यहाँ से आप पेट्रोल ऐड करेंगे। इसके अंदर यहाँ पे एक प्लग होता है, ये पेट्रोल जनरेटर है। यहाँ पे देखें ये खरगोश बना हुआ है, ये कछुआ है। अगर आप स्पीड तेज़ करना चाहते हैं तो ये इसका थ्रॉटल है। इसको जब इस पोजीशन में ले जाएंगे तो ये इस वाटर पंप की स्पीड बढ़ जाएगी पेट्रोल जनरेटर की। इसका असल में नाम है होंडा GX160। अगर आप इसको इस तरफ करते हैं तो इससे क्या होगा, ये खरगोश की चाल चलेगा। खरगोश की चाल चलने से क्या मुराद है, इसकी स्पीड कम हो जाएगी। यहाँ पे एक ये पॉइंट दिया गया है, इसको देखें। ये चौक होता है, एक होती है इलेक्ट्रिकल चौक, ये है मैकेनिकल चौक। इससे मुराद ये होता है कि अगर आपका जो वाटर पंप है ये स्टार्ट नहीं हो रहा, जैसे आपके मोटरसाइकिल होते हैं उनमें भी पेट्रोल इंजन होता है, ये भी पेट्रोल इंजन है। तो आपने क्या करना होता है, आपने चौक दे देते हैं। चौक से मुराद ये होता है कि आप एयर बंद कर देते हैं और जो फ्यूल होता है उसको फुल ओपन कर देते हैं। फ्यूल ओपन करने से क्या होता है, जब फ्यूल हेवी जाता है तो जो आपका पेट्रोल जनरेटर होगा वो स्टार्ट हो जाएगा। अगर कहीं भी किसी भी जनरेटर को, पेट्रोल जनरेटर को आपको चलाने में मुश्किल आ रही हो तो आपने क्या करना है, उसकी चौक बंद कर देनी है। चौक मीन्स एयर बंद कर देनी है। एयर कट ऑफ करने से यूँ ही आपका स्टार्ट हो जाए उसके बाद आपने इसको खोल देना है, क्योंकि कंबशन के लिए फ्यूल चाहिए और एयर चाहिए। तो माइनर सी एयर इसको मिल जाती है। आपने इसको चौक देने से क्या होगा, आपका इंजन जो होगा वो स्टार्ट हो जाएगा। ये पेट्रोल इंजन है, जब ये स्टार्ट हो जाए तो आपने इसको ओपन कर देना है। तो दूसरी इसमें एक चीज़ से कहूँगा, अगर आप इसको यहाँ से देखें, यहाँ पे इसका भी टूट चुकी है। जो इसका पुल कार्ड होता है, यहाँ से आप इसको किक मारते हैं, पुश करते हैं तो ये मूव कर, फ्लाई व्हील इसका मूव करेगा, यहाँ से ये स्टार्ट ले लेगा। लेकिन अभी यहाँ टूट चुका है तो यहाँ पे एक रोप की मदद से हम इसको स्टार्ट करते हैं। अगर आप यहाँ से रोप की मदद से स्टार्ट कर रहे हैं या पुल कार्ड से स्टार्ट कर रहे हैं, ये स्टार्ट नहीं होता। तो इसमें एक स्विच लगा होता है, उस स्विच को आपने देखना है कि वो स्विच ऑफ़ है या ऑन है। अगर वो स्विच ऑफ़ होगा, ऑफ कंडीशन में होगा, तो जो आपका ये पेट्रोल जनरेटर है ये कभी भी स्टार्ट नहीं होगा। इसको स्टार्ट करना है तो आपने पहले उस स्विच को क्या करना है, ऑन करना है। ऑन करने से क्या होगा, तब आपका ये जो जनरेटर होगा स्टार्ट होगा। अगर वो बटन आपका ऑफ पोजीशन पे होगा तो जनरेटर कभी भी स्टार्ट नहीं होगा। वो आपको बटन मैं दिखा देता हूँ, वो सीक्रेट बटन है। उसको जब आप ऑन करेंगे तब आप इस जनरेटर को स्टार्ट कर सकते हैं। और अगर आपने बंद करना है तो आप उस बटन की मदद से बंद करेंगे। उसका फिनोमेना ये है कि जो पेट्रोल जनरेटर होते हैं या पेट्रोल इंजन होते हैं, उनका जो उनके साथ प्लग लगा होता है, एक थ्योरी है कि जब करंट ग्राउंड की तरफ जाएगा तो जब आप एक बार आप बॉडी से शार्ट कर देते हैं, शार्ट करने से क्या होता है, जो आपका करंट होता है वो सारा वो बॉडी की तरफ चला जाता है, स्पार्क प्लग की तरफ नहीं जाएगा। जब तक स्पार्क प्लग को मिलता रहेगा, जब आप ऑन करेंगे उस टाइम आप क्या करते हैं, उसका जो कनेक्शन होते हैं अर्थ से बॉडी से ख़त्म कर देते हैं। जब ऑफ़ करते हैं तो उस टाइम क्या होता है, आप बॉडी से शार्ट कर देते हैं। उसकी वजह से आपका जो जनरेटर होता है बंद हो जाता है। जब अगर आपका ये जनरेटर स्टार्ट ना हो रहा हो तो आपने वो पहले स्विच देखना है कि आया वो स्विच ऑन पोजीशन पे है या ऑफ़ पे है। अगर ऑन पे होगा तब स्टार्ट होगा, अगर ऑफ़ पे होगा नहीं होगा। वो आपको स्विच दिखा देता हूँ मैं। ये वो स्विच है उसका, पेट्रोल जनरेटर का। यहाँ पे देखें आई बना हुआ है, आई लिखा हुआ है। आई मीन्स होता है ऑन। इलेक्ट्रिकल में जब ये निशान हो आई का, ऊपर इसने लिख भी दिया है ऑन का, तो आपने इसको क्या करना है, इस पोजीशन पे करना है, नीचे ये इस तरह करना है। आपने इसको इस पोजीशन पे कर देना ऑन पे। अभी इसको मैंने ऑन कर दिया, अभी इसको मैं ऑफ़ करूँगा तो ये जनरेटर बंद हो जाएगा। अभी ऑलरेडी ये बंद है। ऑन करना है तो पहले आपने इसको ऑन करना है, उसके बाद आपने किक मारनी है। इससे क्या होगा, जो आपका इंजन होगा वो स्टार्ट हो जाएगा। अगर आप ये वीडियो आपको अच्छी लगे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए। थैंक यू।